तैयार हो जाइए, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसे फैक्ट्स जो आपका दिन बना देंगे। फैक्ट नंबर 1, क्या आप जानते हैं कि समुद्र के गहराई में रहने वाली मछलियां कभी सूरज की रोशनी नहीं देखती? उनकी चमक खुद ब खुद पैदा होती है। फैक्ट नंबर 2, दुनिया का सबसे छोटा पक्षी बी हमिंग बर्ड सिर्फ 2 इंच का होता है। सोचिए, यह आपके अंगूठे से भी छोटा है। फैक्ट नंबर 3, जब आप छींकते हैं तो आपकी छींक की रफ्तार 160 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच सकती है। तो ब्लेस यू कहना मत भूलें। ऐसे और भी हैरान कर देने वाले फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगली बार।